आप लोगों का स्वागत है मेरी इस वीडियो में। ये छोटे बच्चों के लिए है। इसमें एक जायफल लेना है, गुनगुना पानी लेना है और थोड़ा सा देसी घी लेना है। जायफल को सिलबट्टे पे थोड़े से गुनगुने पानी में घिसना है। घिसने के बाद जो लेप निकलता है उसमें थोड़ा सा देसी घी मिलाना है। देसी घी गुनगुना होना चाहिए और तभी बच्चे को असर करता है। और इसका जो देसी घी और जायफल के लेप को मिलाकर बच्चे के सीने में और बच्चे के पीठ पर लगाइए। इससे कफ में बहुत आराम मिलता है। अक्सर ये सर्दियों में ये करना चाहिए। बच्चों को कफ हो चाहे ना हो, आप सर्दियों में ज़रूर लगाएं, ज़रूर ये करें। इससे थोड़ा गर्माहट मिलता है बच्चों को और बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। मैं अपने बच्चे को भी ऐसा करती हूँ। चलो रोज़ नहीं करती पर कभी कभी करती हूँ और ज़्यादातर मैं करती हूँ ये चीज़।